नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रदीप माथुर आज फिर से इस YouTube चैनल के माध्यम से अब की बार भी कहीं आपको भी तो आने वाली डकार किसी गंभीर बीमारी की ओर इशारा तो नहीं कर रही। नज़रअंदाज न करें कि पार्ट 2 को लेकर उपस्थित हुआ हूँ। आप सभी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप इसका पार्ट 1 भी देखना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर वहाँ देख सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे डकार आने के प्रमुख कारणों की तथा बार बार और ज़रूरत से ज़्यादा डकार आना किन गंभीर बीमारियों की ओर इशारा करती है, यानी किस मेडिकल कंडीशन की ओर सोचने व समझने को बाध्य करती है। डकार आना मनोवैज्ञानिक और शारीरिक कारकों से संबंधित हो सकता है, जिसमें पहला प्रमुख कारण है मानसिक तनाव या डिप्रेशन से ग्रस्त होना। तनाव शब्द जीव विज्ञानियों ने इंजीनियरिंग की दुनिया से उधार लिया है, जहां इसका मतलब होता है एक निश्चित तनाव या दबाव का सामना करने की कुव्वत रखना। इस तनाव की स्थिति एक खास सिंड्रोम की देन होती है, जिसमें हमारे बायोलॉजिकल सिस्टम में तमाम बदलाव आ जाते हैं। तनाव हर उस स्थिति को कहा जाता है जिसमें शरीर को नुकसान पहुंचता हो, या फिर जिससे कुछ कोशिकाओं या बहुत सारी कोशिकाओं को क्षति पहुंचती हो, या फिर कोशिकाएं मृत हो जाती हों। हालांकि ऐसी स्थिति में शरीर क्षतिग्रस्त कोशिकाओं की मरम्मत का तुरंत प्रयास भी करने लग जाता है। यदि कोशिकाओं की क्षतिग्रस्त होने के साथ साथ उनकी मरम्मत की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाती है, परिणाम स्वरूप वह रोग के रूप में सामने आता है। तनाव से जुड़ी आम रोगों में से डकार आना भी एक प्रमुख रोग है। अलग अलग व्यक्तियों में स्ट्रेस के लिए अलग अलग स्थितियां जिम्मेदार होती हैं। कोई एक स्थिति सभी लोगों के लिए हर समय तनाव देने वाली नहीं होती। इसी तनाव के चलते व्यक्ति अपनी चिंता एवं परेशानियों की तरह सहानुभूति हेतु भी परिजनों का ध्यान आकर्षित करने के लिए स्वतः ही हवा गटकते रहते हैं। ज्यादा समय के लिए ऐसा करते रहने से यह एक गलत आदत के रूप में हो जाता है। यह एक गलत ठीक वैसे ही होती है जैसे कोई व्यक्ति एक आंख बार बार मिचकाता है, चश्मा बार बार ऊंचा करने के लिए नाक सिकोड़ता है या कंधे उचकाता हो। इसका दूसरा प्रमुख कारण है व्यसन करना, यानी एडिक्शन होना। हम जानते हैं कि सिगरेट के धुएं में टार और निकोटीन के अलावा नाइट्रोजन ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड जैसी विषैली गैसें भी मौजूद होती हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड तो लाल रक्त कणों में से ऑक्सीजन को हटाकर स्वयं अपना स्थान जमा लेती है। लाल रक्त कोशिकाओं में ऑक्सीजन की जगह कार्बन मोनोऑक्साइड के आ जाने से शरीर के अन्य भागों में स्थित कोशिकाओं और टिश्यूज को ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाता है। ऐसा होने पर हमारे भोजन नली यानी इसोफेगस और आमाशय का ऊपरी भाग जो भोजन नली से जुड़ता है, जिसे कार्डियक ऑरिफिस कहते हैं, जो एक विशेष प्रकार की कमजोर स्फिंक्टर मांसपेशियों जिसे लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर कहते हैं, कि संकुचनशीलता से बंद रहता है। इसकी वजह से यह संकुचनशीलता कम हो जाती है। ऐसा होने पर गैस्ट्रोइसोफेगियल रिफ्लेक्स डिसऑर्डर यानी GERD हो जाता है, जिससे डकार आने लग जाती है। इसी तरह बीड़ी, सिगरेट, गांजा आदि पीने से धुआं मुंह के अंदर भर जाता है। वह हलक को सुखाता है, जिससे थूक की कमी हो जाने से वे हवा गटकते रहते हैं और फिर उसे आवाज के साथ बाहर निकालते हैं, जिसे डकार आना कहते हैं। इसका तीसरा प्रमुख कारण है कब्ज रहना। कब्ज एक आम समस्या है जो आंतों में रुकावट होने से, खुराक में फाइबर की कमी होने से,
कब्ज करने वाली दवाइयों का सेवन करते रहने से, लंबे अरसे तक लैक्सेटिव यानी जुलाब का प्रयोग करते रहने से और शारीरिक व्यायाम की कमी होने से कब्ज हो जाया करती है। यदि लंबे समय तक व्यक्ति कब्ज से पीड़ित रहता है तो उसे अत्यधिक डकार आने लग जाती है। इसका चौथा प्रमुख जो कारण है वह यह है कि जब पाचन संस्थान से संबंधित रोग हो जाते हैं तो उनमें भी प्रमुख कारणों में डकार जैसी समस्याएं देखने को मिलती हैं। उनमें प्रमुख रोग इस प्रकार से हैं, जैसे अल्सर होना। अल्सर यानी पेट के अंदर घाव होना। पेट की भीतरी सतह पर हुई अल्सर में दर्द को एच पाइलोरी नामक बैक्टीरिया बढ़ा देते हैं। आमतौर पर यह बैक्टीरिया व्यक्ति के शरीर में तभी से अपना घर बना लेते हैं जब व्यक्ति युवा होता है, लेकिन ये वर्षों तक सुषुप्त अवस्था में पड़े रहते हैं। यह पेप्टिक या ड्यूडेनल अल्सर के कारण भी हो सकते हैं। दूसरा है लैक्टोज इंटॉलरेंस। लैक्टोज के प्रति अति संवेदनशीलता यानी दूध या दूध से बने खाद्य पदार्थों को पचा पाने में कठिनाई होना। तीसरा रोग हो सकता है सीलियक डिजीज। यह एक इम्यून डिसऑर्डर है। इसमें व्यक्ति को जब ग्लूटेन नामक प्रोटीन वाले खाद्य पदार्थ जैसे गेहूं, जौ, राई, ओट से बने पदार्थ खाते हैं तो उनका इम्यून सिस्टम छोटी आंत पर हमला करने लग जाता है। इससे छोटी आंत की भीतरी परत को नुकसान पहुंचता है और यह पोषक तत्वों को जज्ब ही नहीं कर पाती है। इसी प्रकार से और भी रोग हैं जैसे इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, फूड पॉइजनिंग तथा इनडाइजेशन इत्यादि हैं, जिनमें एक या एक से अधिक लक्षणों के रूप में डकारें आना भी इनके प्रमुख लक्षणों में शामिल है। इन कारणों के अतिरिक्त कुछ और भी कारण होते हैं, जैसे कुछ व्यक्ति अपने रिकॉर्ड समय में ही अपना भोजन समाप्त करने की होड़ में रहते हैं। इससे इन्हें कोई इनाम नहीं मिलने वाला, बल्कि उसका यह व्यस्त शेड्यूल अक्सर उन्हें जल्दी जल्दी खाना निपटाने का आदी बना देता है। ज्यादातर व्यक्ति ऐसे हैं जो भाग दौड़ी में ही खाते हैं। वे फटाफट खाने के लिए फैट और उच्च कैलोरी से भरपूर फास्ट फूड ही खाया करते हैं। जल्दी जल्दी खाने से वे व्यक्ति ज्यादा भी खा लेते हैं, क्योंकि मस्तिष्क को यह पता ही नहीं चल पाता है कि कब शरीर की आवश्यकता पूरी हो गई। लंबे समय तक इस तरीके से खाने से वजन बढ़ने लग जाता है, यानी मोटापा आ जाता है। इससे हृदय और धमनियों का रोग होने का खतरा तो बढ़ जाता है, साथ ही जल्दी जल्दी खाने से भोजन चबाने का समय भी नहीं मिल पाता है, जिससे भोजन नली चौक होने और भोजन के साथ हवा गटकने जैसी समस्याएं हो सकती है, जो डकार आने का कारण बनता है। इसी प्रकार से कई व्यक्तियों को रात हो या दिन मुंह खोलकर सोने की आदत होती है, यानी नींद में भी नाक से नहीं मुंह से श्वास लेते हैं, जिससे उनका हलक सूख जाता है, जो डकार आने का कारण बनता है। अंत में मैं इसका एक और कारण बताना चाहूँगा, वह यह है कि ज़्यादा देर तक खाली पेट रहना, यानी ज़्यादा देर तक भूखे रहना या लंबे समय तक उपवास करने की वजह से पेट की खाली जगह में हवा भर जाती है। अब यह हवा डकार के जरिए बाहर निकलती है, इसी कारण से बार बार डकारें आती है। अब हम अच्छी तरह से जान चुके हैं कि बार बार और ज़रूरत से ज़्यादा डकार आना निश्चित तौर पर किसी मेडिकल कंडीशन की ओर इशारा करती है, यानी किन किन गंभीर बीमारियों की ओर इशारा कर सकती है। आप समझ गए होंगे। इसे नजरअंदाज न करें, इस पर समय रहते ध्यान देना बहुत जरूरी है। इससे आगे की चर्चा अब हम इसी के पार्ट 3 में करेंगे। तब तक आप इसी तरह हमारे साथ ही बने रहिएगा, कहीं पर न जाइएगा। धन्यवाद, नमस्कार।